Hello everyone. Today our topic is manufacturing industries. In this chapter of geography class 10th, this is part 1. So stay with me till the end and do remember to like this video and share with your friends. How many of you have visited a fair? There is a child who goes to a fair, and in the fair that child finds plenty of things like toys, like other objects, utensils and many other such things. What do you think? These things, toys, utensils, are made by any particular person in the same way, with the same diagram, with the same size, same color? It is not possible for a person to do such things. That is why we use machines. And because we use machines for making such items, these are manufactured in factories. These objects are manufactured in factories, and where these objects are manufactured, these places are known as manufacturing industries. There are some other objects as well which are not manufactured in industries, like diyas are made by individual artisans in household industry, while other things like shoes, cloth, sugar, these are manufactured by machines in large industries. So these machines and manufacturing is known as, collectively known as, manufacturing industries. I hope the definition of manufacturing industries is clear to you all. Let's know what is the definition of manufacturing. Manufacturing, production of goods in large quantities after processing from raw materials to more valuable products is called manufacturing. पहले raw material लिया गया, wood लिया गया, wood से furniture बना दिया गया किसी factory में, या और कोई जरूरी utensil बना दिया गया, that process is known as manufacturing. वुड से मैच स्टिक बना दिया गया, दैट इज मैन्युफैक्चरिंग. प्लास्टिक लिया गया, उससे टेबल, चेयर एंड अदर ऑब्जेक्ट्स जो हमारी डेली लाइफ के हैं वो बना दिए गए, दैट इज नोन एज मैन्युफैक्चरिंग. आई वुड लाइक टू टेल यू वन थिंग, दिस इज अ स्ट्रांग पिलर ऑफ इंडियन इकोनॉमी एंड कनेक्ट्स ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ. पीपल एम्प्लॉयड इन सेकेंडरी एक्टिविटीज, सेकेंडरी सेक्टर इज ऑल्सो नोन एज manufacturing industries. People employed in the secondary activities manufacture the primary materials into finished goods. That means raw materials, primary materials, primary goods, goods which are produced in primary sector, into finished goods they manufacture in factories. So this is known as secondary sector. The workers employed in steel factories, car, breweries, textile industries, breweries where beer is produced, textile, you know, जहाँ कपड़ा बनता है, bakeries, जहाँ खाने पीने की चीज़ें, पाव वगैरह बनते हैं, non, fall into this category. All these fall into this category. In which category? Manufacturing category, that is secondary sector. The economic strength of a country is measured by the development of manufacturing industries. Manufacturing industries suggest how big a country is, and it is measured by the development of manufacturing industries. जिसकी manufacturing सबसे अच्छी होगी वो सबसे ज़्यादा develop होगा, उसको दूसरे से मंगाना नहीं पड़ेगा. अभी government, India की government क्या कर रही है, लोगों को self reliant बनाने की कोशिश कर रही है, India को self reliant बनाने की कोशिश हो रही है. यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों का production शुरू किया जा रहा है ताकि हम दूसरे पर dependent न रहें. इंपॉर्टेंस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग. नाउ व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ
मैन्युफैक्चरिंग। आई वुड लाइक टू टेल यू वन मोर थिंग, दिस इज ऑल्सो नोन एज इंडस्ट्रियल सेक्टर। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इज ऑल्सो नोन एज इंडस्ट्रियल सेक्टर। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इज कंसिडर्ड द बैकबोन ऑफ डेवलपमेंट इन जनरल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट इन पार्टिकुलर, मेनली बिकॉज जनरली इसको हम क्या बोलते हैं, द बैकबोन, बैकबोन ऑफ द कंट्री एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट। आर्थिक रूप से विकास का जो कारण है वो स्पेशली इसको कहा जाता है। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज नॉट ओनली हेल्प इन मॉडर्नाइजिंग एग्रीकल्चर, न केवल ये एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइज करने में हेल्प करते हैं, जितने भी टूल्स हम इस्तेमाल करते हैं मैन्युफैक्चरिंग से आते हैं, चाहे वो ट्रैक्टर हो या प्लाऊ हो या अदर टूल्स हो, वो सब हम कहाँ से पाते हैं, फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज विच फॉर्म्स द बैकबोन ऑफ आवर इकोनॉमी। और हमारा इकोनॉमी का बैकबोन क्या है, एग्रीकल्चर सेक्टर है। वी आर एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री, आवर मेन ऑक्यूपेशन इज एग्रीकल्चर। दे ऑल्सो रिड्यूस द हैवी डिपेंडेंस ऑफ पीपल ऑन एग्रीकल्चरल इनकम बाय प्रोवाइडिंग देम जॉब्स इन सेकेंडरी एंड टर्सरी सेक्टर। नॉट ओनली दैट, जो लोड है प्राइमरी सेक्टर पे, जो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट पाई जाती है, आपने अपने इकोनॉमिक सेक्शन में पढ़ा होगा डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, वो चीज़ें रिड्यूस होती हैं किसके द्वारा, इस मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के द्वारा। ये जॉब प्रोवाइड कराता है लोगों को इन सेकेंडरी सेक्टर एज वेल एज इन टर्सरी सेक्टर। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इज अ प्री कंडीशन फॉर इरेडिकेशन ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, प्री कंडीशन, ये आवश्यकता अति आवश्यक है फॉर इरेडिकेशन, मिटाने के लिए ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी को एंड पावर्टी फ्रॉम आवर कंट्री। बेरोजगारी हो, गरीबी हो, इसको मिटाने के लिए हमारे देश से जरूरी क्या है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, मोर इंडस्ट्रीज मोर जॉब्स। दिस वॉज द मेन फिलोसफी बिहाइंड पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज एंड ज्वाइंट सेक्टर वेंचर्स इन इंडिया। यही फिलोसफी थी, यही मोटिव था पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज और ज्वाइंट सेक्टर वेंचर्स का। ज्वाइंट सेक्टर मतलब पब्लिक एंड प्राइवेट। इट वॉज ऑल्सो एम्ड एट ब्रिंगिंग डाउन रीजनल डिस्पैरिटीज, जो विरोधाभास थे, जो अंतर था, बाय एस्टेब्लिशिंग इंडस्ट्रीज इन ट्राइबल एंड बैकवर्ड एरियाज। तो अंतर को कम करने के लिए, उस खाई को कम करने के लिए कुछ इंडस्ट्रीज को एस्टेब्लिश किया गया ट्राइबल और बैकवर्ड एरियाज में भी। एक्सपोर्ट ऑफ मैन्युफैक्चर्ड गुड्स एक्सपेंड्स ट्रेड एंड कॉमर्स एंड ब्रिंग्स इन मच नीडेड फॉरेन एक्सचेंज। मैन्युफैक्चर्ड गुड्स जब ज़्यादा हो जाएंगे, हम अच्छे सरप्लस मात्रा में उसको मैन्युफैक्चर करेंगे, तो क्या करेंगे, हम अपना ट्रेड बढ़ाएंगे, दूसरे कंट्रीज को उसको भेजेंगे, एंड ब्रिंग्स इन मच नीडेड फॉरेन एक्सचेंज, और हमको विदेशी पैसा मिलेगा, दैट इज मच नीडेड। कंट्रीज दैट ट्रांसफॉर्म देयर रॉ मटेरियल्स इनटू अ वाइड वैरायटी ऑफ फिनिश्ड गुड्स ऑफ हायर वैल्यू आर प्रॉस्परस। दोज कंट्रीज विच ट्रांसफॉर्म देयर रॉ मटेरियल्स, अभी आप कॉटन उगाते हैं और वो कॉटन डायरेक्टली किसी को बेच देते हैं, किसी और कंट्री को, तो आप उतना पैसा नहीं पाएंगे जितना कि उस कॉटन से आप यार्न बना के बेचेंगे या फिर क्लॉथ बना के बेचेंगे। दैट इज व्हाई इट इज सेड कंट्रीज दैट ट्रांसफॉर्म देयर रॉ मटेरियल्स इनटू अ वाइड वैरायटी ऑफ फिनिश्ड गुड्स। यार्न बना लिया, उससे धागा बना लिया, उससे कपड़े बना लिए, कलरफुल कपड़े बना लिए, तो आपको हायर वैल्यू मिलेगी, ज्यादा पैसा मिलेगा, और वो कंट्रीज प्रॉस्परस होती हैं क्योंकि उनके पास पैसा बहुत होता है। इंडियाज प्रॉस्पेरिटी लाइज इन इंक्रीजिंग एंड डाइवर्सिफाइंग इट्स मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज एज क्विकली एज पॉसिबल। सो इट इज अ मस्ट फॉर इंडिया टू एक्सपैंड, टू इंक्रीज एंड डाइवर्सिफाई, अलग अलग तरीके के प्रोडक्ट बनाए जाने चाहिए एज क्विकली एज पॉसिबल, जितना जल्दी संभव हो सके। एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री आर नॉट एक्सक्लूसिव ऑफ ईच अदर, एक दूसरे से अलग नहीं है ये, दे मूव हैंड इन हैंड, दे वर्क टूगेदर। फॉर इंस्टेंस द एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज इन इंडिया हैव गिवन अ मेजर बूस्ट टू एग्रीकल्चर बाय रेजिंग इट्स प्रोडक्टिविटी। अब एग्रो जो इंडस्ट्रीज हैं, चाहे वो आयल मिल्स हों
या कॉटन इंडस्ट्री हो, टेक्सटाइल मिल्स हो, वो किस पे डिपेंडेंट है? उस प्राइमरी सेक्टर पे, एग्रीकल्चर पे। और वो जो प्रोडक्शन करते हैं वो अल्टीमेटली उनको भी बेचा जाता है, उन फार्मर्स को जो उसको उगाते हैं। सो दे आर इंटरडिपेंडेंट, एक दूसरे पे वो निर्भर हैं। फॉर इंस्टेंस, इन द एग्रो इंडस्ट्रीज इन इंडिया हैव गिवन अ मेजर बूस्ट टू एग्रीकल्चर बाय रेजिंग इट्स प्रोडक्टिविटी। पहले क्या होता था, ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं होता था, ज़्यादा फैक्ट्रीज भी स्टोर नहीं होते थे, कोल्ड स्टोरेज नहीं होते थे, तो लोग परेशान रहते थे क्या उगाएं, कहाँ रखेंगे। अभी सारी सुविधाएं हैं, दे डिपेंड ऑन द लैटर फॉर रॉ मटेरियल्स। इंडस्ट्रीज किस पे डिपेंड करती हैं? एग्रीकल्चर सेक्टर पे। और तो और, वो जो प्रोडक्ट बनाते हैं वो उन्हीं को फिर बेचते हैं एंड सेल देयर प्रोडक्ट्स सच एज इरिगेशन पंप्स, पंपिंग सेट, फर्टिलाइजर्स, इंसेक्टिसाइड्स। ये फैक्ट्रीज में बनता है, इंडस्ट्रीज में बनता है, और किसको बेचेंगे? ये उन्हीं लोगों को, उन्हीं फार्मर्स को, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, कीड़े मकोड़ों को मारने की दवा, पेस्टिसाइड्स, जो घास फूस जिनको वीड्स भी बोलते हैं, मारने की दवा, प्लास्टिक एंड पीवीसी पाइप्स सिंचाई के लिए जरूरी होता है, मशीन्स एंड टूल्स एटसेट्रा। टू हुम? टू द फार्मर्स। दस डेवलपमेंट एंड कॉम्पिटिटिवनेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हैज़ नॉट ओनली असिस्टेड एग्रीकल्चरिस्ट इन इंक्रीजिंग देयर प्रोडक्शन बट ऑल्सो मेड द प्रोडक्शन प्रोसेस वेरी इफिशियंट। इंडस्ट्री की वजह से लोग कॉम्पिटिटिव हो गए, उनके कंपटीशन की वजह से लोग कॉम्पिटिटिव हो गए, फार्मर्स कॉम्पिटिटिव हो गए, फार्मर्स को असिस्टेंस मिला टू इंक्रीज देयर प्रोडक्शन। नॉट ओनली दैट बट ऑल्सो मेड द प्रोडक्शन प्रोसेस वेरी एफिशियंट। और ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे वो, ऐसा उन्होंने दिमाग में रखा, और इसी के साथ वो और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करते हैं। कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडस्ट्री टू नेशनल इकोनॉमी। वट इज द कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडस्ट्री टू नेशनल इकोनॉमी? इफ यू टॉक अबाउट द लास्ट टू डिकेड्स, पिछले 2 दशकों की अगर हम बात करें, द शेयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हैज स्टैगनेटेड एट 17%। स्टैगनेटेड दैट मीन्स स्टॉप्ड, रिमेन्ड एट 17% ऑफ जीडीपी आउट ऑफ अ टोटल ऑफ 27% फॉर द इंडस्ट्री विच इंक्लूड्स 10% फॉर माइनिंग, क्वेरिंग, इलेक्ट्रिसिटी एंड गैस। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो रोल है 27% में से वो 17% है जीडीपी में उसका रोल। द इंडस्ट्री विच इंक्लूड्स 10% ऑफ माइनिंग, क्वेरिंग, इलेक्ट्रिसिटी एंड गैस, जिसमें से 10%, 27 का 17% मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर लेता है, और रिमेनिंग 10% माइनिंग, क्वेरिंग एंड इलेक्ट्रिसिटी अलोंग विद गैस, इनसे आता है 10%। दिस इज मच लोअर इन कंपेरिजन ऑफ सम ईस्ट एशियन इकोनॉमीज वेयर इट इज 25 to 35%। अब हम बहुत पीछे हैं अभी भी। द ट्रेंड ऑफ ग्रोथ रेट इन मैन्युफैक्चरिंग ओवर द लास्ट डिकेड हैज बीन अराउंड 7% पर एनम, ये लगभग 7% सालाना रहा है। द डिजायर्ड ग्रोथ रेट ओवर द नेक्स्ट डिकेड इज 12% विद अप्रोप्रिएट पॉलिसी बाई द गवर्नमेंट एंड रिन्यूड एफर्ट्स बाई द इंडस्ट्री टू इम्प्रूव प्रोडक्टिविटी। इकोनॉमिस्ट प्रेडिक्ट दैट मैन्युफैक्चरिंग कैन अचीव इट्स टारगेट ओवर द नेक्स्ट डिकेड। अब इकोनॉमिस्ट का क्या विचार है कि अगर हम सब कुछ सही ढंग से करें, एक प्रॉपर वे में अपने काम को करें, तो अगले डिकेड में हम अपने गोल को पा सकते हैं, अचीवमेंट कर सकते हैं अपने गोल को, द टारगेट। एंड फॉर दैट देयर इज अ कमिटी फॉर्म्ड, अ काउंसिल फॉर्म्ड, दैट इज द नेशनल मैन्युफैक्चरिंग कॉम्पिटिटिवनेस काउंसिल, इन शॉर्ट NMCC। इट कैन बी आस्क्ड इन 1 मार्क क्वेश्चन, अदरवाइज MCQs। व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ NMCC? द नेशनल मैन्युफैक्चरिंग कॉम्पिटिटिवनेस काउंसिल हैज बीन सेट अप विद दिस ऑब्जेक्टिव। सो फॉर दिस पर्पस इट हैज बीन सेट अप। नाउ इंडस्ट्रियल लोकेशन, व्हाट इज अ सुटेबल प्लेस फॉर एस्टेब्लिशिंग एन इंडस्ट्री? कौन सा सुटेबल प्लेस होगा इंडस्ट्री सेटअप करने के लिए? इंडस्ट्रियल लोकेशंस आर कॉम्प्लेक्स इन नेचर। जो इंडस्ट्रियल लोकेशंस होती हैं वो कॉम्प्लेक्स होती, बड़ी जटिल होती हैं। क्यों?
क्योंकि इंडस्ट्री के लिए जो बेसिक चीजें होती हैं वो क्या होती हैं, दीज आर इन्फ्लुएंस्ड बाय अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल, लेबर, कैपिटल, पावर एंड मार्केट एटसेट्रा। सबसे पहले आप क्या करेंगे, फैक्ट्री इस्टेब्लिश करेंगे कहीं पे। उस फैक्ट्री में आप क्या बनाने वाले हैं, मान लो बिस्किट फैक्ट्री आपने डाली है, तो बिस्किट फैक्ट्री के लिए फ्लोर चाहिए आपको, रॉ मटेरियल है, आटा चाहिए, आटा आप मंगाएंगे कहीं से, अगर वहाँ इजीली अवेलेबल है तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नहीं लगेगी, कम लगेगी, लो कॉस्ट होगी, फायदा रहेगा। फिर आते हैं आप लेबर पे, आपको बिस्किट बनाने के लिए लेबरर्स की जरूरत पड़ेगी, वो लेबरर अगर आसपास मिल गए तो सस्ता पड़ेगा, दूर से मंगाएंगे तो महंगा पड़ेगा। कैपिटल, धन आपके पास होना चाहिए। पावर, पावर हियर मीन्स वो ताकत नहीं, एनर्जी एंड मार्केट। तो एनर्जी के साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी चाहिए या फिर आपको मशीन्स चाहिए, अलॉन्ग विद मार्केट। बन गया प्रोडक्ट, हो गया आपका तैयार, कहाँ बेचेंगे, उसके लिए आपको नियर बाई मार्केट चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मस्ट हैं, ऑल दीज थिंग्स आर मस्ट फॉर इंडस्ट्रियल लोकेशंस। इट इज रेयरली पॉसिबल, इट इज रेयरली पॉसिबल टू फाइंड ऑल दीज फैक्टर्स अवेलेबल एट वन प्लेस। तो ये आसान नहीं है कि सारी चीज़ें एक जगह पे ही मिल जाएं। आफ्टर एन इंडस्ट्रियल एक्टिविटी स्टार्ट, अर्बनाइजेशन फॉलोज। जैसे ही आप कोई इंडस्ट्रियल एक्टिविटी शुरू करते हैं, अर्बनाइजेशन शुरू हो जाता है, कस्बाईकरण शुरू हो जाता है, लोग जुड़ने लगते हैं वहाँ पे, शहर बसने लगता है। समटाइम्स इंडस्ट्रीज आर लोकेटेड इन और नियर द सिटीज। और अक्सर क्या होता है, जो इंडस्ट्रीज इस्टेब्लिश की जाती है वो शहर के आसपास की जाती हैं। दस इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन गो हैंड इन हैंड, दैट इज वाई इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन गो हैंड इन हैंड। अब ये क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए वाई इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन गो हैंड इन हैंड, तो आप आंसर करोगे बिकॉज समटाइम्स इंडस्ट्रीज आर एस्टेब्लिश्ड इन और नियर द सिटीज। अनदर रीजन, एज सुन एज द इंडस्ट्री इज एस्टेब्लिश्ड, पीपुल स्टार्ट मेकिंग देयर हाउसेस ओवर देयर एंड देयर स्टार्ट अर्बनाइजेशन। सिटीज प्रोवाइड मार्केट्स, सबसे बढ़िया चीज़ क्या होती है, सिटी में मार्केट मिल जाता है। एंड ऑल्सो प्रोवाइड सर्विसेज सच एज बैंकिंग, इंश्योरेंस, ट्रांसपोर्ट, लेबर, कंसल्टेंट्स एंड फाइनेंशियल एडवाइस एटसेट्रा। ये सारी चीज़ें आप शहर में आसानी से पा सकते हैं, इसीलिए इन सारी चीज़ों के लिए, बैंकिंग के लिए, इंश्योरेंस के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए, लेबर के लिए, कंसल्टेंट्स के लिए एंड फाइनेंशियल एडवाइस, इन सारी चीज़ों के लिए आप कहाँ पे इसमें इंडस्ट्रीज इस्टेब्लिश करेंगे, इन द सिटीज टू द इंडस्ट्री, फॉर द इंडस्ट्री। सो दिस इज द मेन रीजन। मेनी इंडस्ट्रीज टेंड टू कम टुगेदर टू मेक यूज ऑफ एडवांटेजेस अफोर्ड बाय द अर्बन सेंटर्स। मेनी इंडस्ट्रीज कम टुगेदर, कई सारी इंडस्ट्रीज के साथ आती हैं टू मेक द यूज ऑफ द एडवांटेजेस अफोर्ड बाय द अर्बन सेंटर्स नोन एज एग्लोमरेशन सेंटर। एग्लोमरेशन सेंटर ये क्या होता है, इनको हम बोलते हैं ढेर इकोनॉमीज, जहाँ पे कई सारी इंडस्ट्रीज एक साथ आ जाती हैं। ग्रेजुअली अ लार्ज इंडस्ट्री एग्लोमरेशन टेक्स प्लेस, और इस तरह से एक बड़ा सा इंडस्ट्री एग्लोमरेशन टेक्स प्लेस होता है, मतलब एक ही एरिया में बहुत सारी इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश हो गई। इन द प्री इंडिपेंडेंस पीरियड, हमारी आज़ादी के पहले, मोस्ट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स वर लोकेटेड इन प्लेसेस फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ ओवरसीज ट्रेड सच एज मुंबई, कोलकाता, चेन्नई एटसेट्रा। आज़ादी के पहले हमारा जो मोटिव था फैक्ट्रीज इस्टेब्लिश करने का, मोस्ट ऑफ द फैक्ट्रीज वर सेटअप इन कोस्टल एरियाज, ताकि वहां से आप सामान विदेशों को भेज सकें आसानी से, फॉर ओवरसीज ट्रेड सच एज मुंबई, कोलकाता, चेन्नई एटसेट्रा। कंसिक्वेंटली देयर इमर्ज सर्टेन पॉकेट्स ऑफ इंडस्ट्रियली डेवलप्ड अर्बन सेंटर्स सराउंडेड बाई अ ह्यूज एग्रीकल्चरल रूरल हिंटरलैंड। नाउ व्हाट इज दिस हिंटरलैंड, हिंटरलैंड मीन्स इनर एरिया, दैट इज आंतरिक, या कह सकते हैं इसको व्यापार, इनर इनर ट्रेड, इंटर ट्रेड। इंडस्ट्री मार्केट लिंकेज, व्हाट इज इंडस्ट्री मार्केट लिंकेज, हाउ टू कलेक्ट दीज थिंग्स टुगेदर, व्हाट इज द कनेक्शन। फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड इनपुट, यू कैन अंडरस्टैंड इट,
हाउ इंडस्ट्री मार्केट लिंकेज, कैसे इंडस्ट्री और मार्केट जुड़ा हुआ है आपस में. फर्स्ट ऑफ ऑल इनपुट्स रॉ मटेरियल्स, अदरवाइज कंपोनेंट पार्ट्स, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारी बेसिक जरूरतें हैं, इनपुट डालेंगे हम फैक्ट्री में. अब इन चीज़ों को हमें ट्रांसपोर्ट करके ले जाना है फैक्ट्री की तरफ. ट्रांसपोर्ट किया फैक्ट्री की तरफ, वहाँ से आउटपुट निकलना शुरू हुआ, फैक्ट्री में काम शुरू हो गया, आउटपुट निकलना, फिर उसको ट्रांसपोर्ट करेंगे और कहाँ ले जाएंगे, मार्केट में ले जाएंगे. एंड इन दिस प्रोसेस वी नीड मनी. मनी हम बनाते भी हैं और मनी खर्च भी करते हैं. तो जो इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं वो पहले पैसा खर्च करते हैं और फिर उससे मनी अर्न करते हैं. द की टू डिसीजन ऑफ द फैक्ट्री लोकेशन इज लीस्ट कॉस्ट. अब कहाँ हम फैक्ट्री इस्टेब्लिश करेंगे उसके लिए हमको सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है, लीस्ट कॉस्ट. जब फायदा नहीं होगा तो हम इंडस्ट्री सेटअप नहीं करेंगे. सो दैट इज़ वाई इट इज़ कंपल्सरी वी कीप इन माइंड द लीस्ट कॉस्ट. गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड स्पेशलाइज लेबर ऑल्सो इन्फ्लुएंस द लोकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज अलॉन्ग विद गवर्नमेंट पॉलिसीज. गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है कि नहीं दे रही है, उस पर कितना टैक्स लगा रही है गवर्नमेंट. तो गवर्नमेंट जिस इंडस्ट्री को चाहती है फ्लोरिश करना, नरिश करना, वो अच्छे से डेवलप होता है, और जिसको नहीं चाहती है वो अच्छे से डेवलप नहीं होता है. अलॉन्ग विद लेबर, सस्ता लेबर अगर मिला तो पैसा ज़्यादा बचेगा. ये फैक्टर्स हैं, विल अंडरस्टैंड इट इन दिस डायग्राम. आइडियल लोकेशन ऑफ एन इंडस्ट्री, कॉस्ट ऑफ ऑब्टेनिंग रॉ मटेरियल्स एट साइट, उसी जगह आपको रॉ मटेरियल मिल जाए. जैसे जितनी कोल इंडस्ट्रीज हैं वो उसी जगह पे हैं जहाँ पे रॉ मटेरियल्स आसानी से मिल जाता है, बिहार में, झारखंड में. देन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एट साइट, वहाँ प्रोडक्शन में कितना खर्चा आ रहा है. देन कॉस्ट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रोडक्शन, उसको हम ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, बेच रहे हैं तो उसमें कितना खर्चा आ रहा है. डिसीजन टू लोकेट फैक्ट्री एट साइट, वो डिसाइड करता है फैक्ट्री की साइट को कि फैक्ट्री कहाँ पे बनेगी. नेक्स्ट वन, क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज, दिस इज गोइंग टू बी द लास्ट हेडिंग इन दिस वीडियो. क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज, इफ वी क्लासिफाई द वेरियस इंडस्ट्रीज बेस्ड ऑन अ पर्टिकुलर क्राइटेरियन देन वी वुड बी एबल टू अंडरस्टैंड देयर मैन्युफैक्चरिंग बेटर. इंडस्ट्रीज मे बी क्लासिफाइड एज फॉलोज. अब अलग अलग चीज़ें प्रोड्यूस की जाती हैं, सीमेंट है, पेट्रोल है, वेजिटेबल ऑयल है, स्कूटर है, मेडिसिन हैं, ऑटोमोबाइल्स हैं. इन अलग अलग चीज़ों को हम अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड अगर नहीं करेंगे तो हम आसानी से इसको समझ नहीं पाएंगे. दैट इज़ वाई वी नीड अ क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज. एंड फॉर दैट इंडस्ट्रीज मे बी क्लासिफाइड एज फॉलोज ऑन द बेसिस ऑफ सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल्स यूज. फर्स्ट क्लासिफिकेशन इज ऑन द बेसिस ऑफ सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल्स यूज. अब कौन सा रॉ मटेरियल हम यूज करने वाले हैं, वो सोर्स क्या है उसका, कहाँ से आता है वो. एग्रो बेस्ड ईयर मीन्स एग्रीकल्चर बेस्ड, लाइक कॉटन, वूलन, जूट, सिल्क, टेक्सटाइल, रबर एंड सुगर, टी, कॉफी, एडिबल ऑयल. दीज आर इंडस्ट्रीज विच आर नोन एज एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज. बेसिकली वी कैन से द इंडस्ट्रीज विच आर डिपेंडेंट ऑन एग्रीकल्चरल सेक्टर, विच आर डायरेक्टली रिलेटेड टू एग्रीकल्चरल सेक्टर, आर नोन एज एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज. एग्जाम्पल कॉटन, वुलन, जूट, सिल्क, टेक्सटाइल, रबर, सुगर, टी, कॉफी, एडिबल ऑयल. नेक्स्ट वन, मिनरल बेस्ड, सेकेंड क्लासिफिकेशन. मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज, जो मिनरल से, जिनका रॉ मटेरियल का सोर्स क्या है, मिनरल है. आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, सीमेंट इंडस्ट्री, एल्यूमिनियम, मशीन टूल्स, पेट्रोकेमिकल्स, दीज आर डिफरेंट इंडस्ट्रीज विच नीड ओर, मिनरल्स. अब ये मिनरल्स जो हैं ये सोर्स हैं इनके लिए. आयरन और स्टील आयरन ओर से मिलता है, सीमेंट के लिए आपको जिप्सम की जरूरत होगी, एल्यूमिनियम, बॉक्साइट, मशीन टूल्स, ये सब मशीन से, जो मशीन टूल्स हैं
मशीन टूल्स किससे बनेंगे? किसी न किसी मिनरल से बनेंगे, आयरन स्टील से बनेंगे। पेट्रोकेमिकल्स, पेट्रोलियम जो पदार्थ हैं, चाहे वो पेट्रोल हो, डीजल हो, कैरोसिन हो, ये सारी चीज़ें मिनरल बेस्ड आती हैं। सच इंडस्ट्रीज आर नोन एज मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज विच आर डिपेंडेंट ऑन विच आर डायरेक्टली रिलेटेड टू मिनरल्स। नेक्स्ट हेडिंग, अकॉर्डिंग टू देयर मेन रोल, व्हाट इज देयर रोल? वी कैन क्लासीफाई इंडस्ट्रीज अकॉर्डिंग टू देयर रोल। बेसिक और की इंडस्ट्रीज, व्हाट आर द बेसिक और की इंडस्ट्रीज? दोज विच सप्लाई देयर प्रोडक्ट्स एज रॉ मटेरियल्स टू मैन्युफैक्चर अदर गुड्स, एग्जाम्पल आयरन एंड स्टील एंड कॉपर स्मेल्टिंग, एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग। ऐसी फैक्ट्रीज, ऐसी इंडस्ट्रीज जो दूसरी फैक्ट्री के लिए, बड़ी फैक्ट्री के लिए रॉ मटेरियल उपलब्ध कराती हैं, इनको हम बोलते हैं बेसिक इंडस्ट्रीज। ये क्या करेंगे? स्टील बना के दे देंगे। अब स्टील से मशीन कैसे बनेगी? वो दूसरी फैक्ट्री में बनेगी, बड़ी फैक्ट्री में। तो ये रॉ मटेरियल उपलब्ध कराते हैं। उस स्टील से क्या क्या बर्तन बनेंगे, मशीनें बनेंगी, कुछ भी बनेगा वो दूसरी फैक्ट्री में। ये बस स्टील को आयरन ओर से अलग करके उनको प्रोवाइड कराते हैं, उस साइड से एल्यूमिनियम को अलग करते हैं, कॉपर स्मेल्ट करके पत्थर से निकाल करके उसको हम यूज करते हैं। कंज्यूमर इंडस्ट्रीज, अब कंज्यूमर इंडस्ट्रीज क्या है? जो कंज्यूमर गुड्स बनाती हैं, कंज्यूमर के काम की चीजें बनाती हैं, दैट प्रोड्यूस गुड्स फॉर डायरेक्ट यूज बाई कंज्यूमर्स। सुगर, चीनी, टूथपेस्ट, पेपर, सीविंग मशीन, फैंस एट्सेट्रा। ये मिनरल से तो बनते हैं, इसमें कुछ एग्रो बेस्ड चीज़ें भी होंगी, कुछ मिनरल से बनी वाली बेसिक इंडस्ट्रीज इनको सामान मुहैया कराते हैं, और ये ऐसी चीज़ें बनाते हैं जो डायरेक्ट कस्टमर को बेची जाती हैं, इनको हम बोलते हैं कंज्यूमर इंडस्ट्रीज फॉर आवर डेली यूज। ऑन द बेसिस ऑफ कैपिटल इन्वेस्टमेंट, कितना पैसा लगा इंडस्ट्री में, ऑन द बेसिस ऑफ कैपिटल इन्वेस्टमेंट कितनी पूंजी लगी है। अ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री इज डिफाइंड विद रेफरेंस टू द मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अलाउड ऑन द एसेट ऑफ अ यूनिट। कितना मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अलाउड है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को? मैक्सिमम 1 करोड़ रुपीज, 1 करोड़ इन्वेस्टमेंट अलाउड है आज की डेट में। तो ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है। स्मॉल स्केल इंडस्ट्री क्या है? जिसकी लिमिट समय समय पर बदली जाती है। अभी प्रेजेंट में 1 करोड़ है, आगे चल के और बढ़ाई जाएगी। मतलब इसमें आप मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हैं? ₹1 करोड़। ऑन द बेसिस ऑफ ओनरशिप, ओनरशिप के आधार पे, यानी उसका मालिक कौन है? आपने अपने इकोनॉमिक सेक्टर में पढ़ा, इकोनॉमिक्स की बुक में आपने पढ़ा सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी। अब उसमें आपने ये भी पढ़ा पब्लिक सेक्टर एंड प्राइवेट सेक्टर। ओनरशिप किसकी है, पब्लिक की है या फिर प्राइवेट की है? यहां सेम चीज है। पब्लिक सेक्टर ओन्ड एंड ऑपरेटेड बाय गवर्नमेंट एजेंसीज लाइक भेल, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, सेल एटसेट्रा। व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ सेल? स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड। नाउ लेट्स सी प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज। अब प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज में क्या होते हैं? दीज आर ओन्ड एंड ऑपरेटेड बाय इंडिविजुअल्स और अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, इनको हम प्राइवेट लोग बोलते हैं। टिस्को, टाटा आयरन एंड स्टील कंपनी, टिस्को फुल फॉर्म टाटा आयरन एंड स्टील कंपनी। बजाज ऑटो लिमिटेड, डाबर इंडस्ट्रीज, दीज आर प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज। इसके अलावा एक थर्ड भी होता है, ट्रिपल पी, पी पी पी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, जिसको ज्वाइंट वेंचर भी बोल सकते हैं। ज्वाइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज विच आर ज्वाइंटली रन बाय द स्टेट एंड इंडिविजुअल्स और अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, फॉर एग्जाम्पल ओआईएल, ऑयल इंडिया लिमिटेड, इज ज्वाइंटली ओन्ड बाय पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर।
नेक्स्ट वन कोऑपरेटिव सेक्टर, ये छोटे छोटे सेक्टर्स में होता है, छोटे छोटे क्षेत्रों में कोऑपरेटिव सेक्टर, कोऑपरेटिव सोसाइटी। सच इंडस्ट्रीज आर ओन्ड एंड ऑपरेटेड बाय द प्रोड्यूसर एंड सप्लायर ऑफ रॉ मटेरियल्स, जिसको हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी मनी एंड क्रेडिट में। वर्कर्स आर बोथ, इसके जो एजेंट्स होते हैं, जो लोग इसमें होते हैं, वो या तो प्रोड्यूसर होते हैं, सप्लायर होते हैं, या फिर वर्कर्स, या फिर दोनों। दे पूल इन द रिसोर्सेस, वो लगाते हैं रिसोर्सेस को, एंड शेयर द प्रॉफिट्स और लॉसेस प्रोपोर्शनेटली, और जितना पैसा वो लगाते हैं, जितना सामान लगाते हैं, जो प्रॉफिट है उसमें उस अपना हिस्सा बांट लेते हैं। सच एग्जाम्पल्स आर द सुगर इंडस्ट्री इन महाराष्ट्र। अब इसके लिए जो एग्जाम्पल आप दे सकते हैं, महाराष्ट्र की सुगर इंडस्ट्री, द क्वायर इंडस्ट्री इन केरला, क्वायर इंडस्ट्री। ये क्वायर इंडस्ट्री क्या होती है? नारियल की रस्सी बनाना, नारियल से जो रस्सी बनती है उसको हम बोलते हैं क्वायर। बेस्ड ऑन द बल्क एंड वेट ऑफ रॉ मटेरियल एंड फिनिश्ड गुड्स, अब जो मटेरियल बन रहा है वो कितना भारी है, उसका वजन कितना ज्यादा है, उसके आधार पे हैवी इंडस्ट्रीज, हैवी इंडस्ट्रीज बोलेंगे उसको, सच एज आयरन एंड स्टील, बहुत भारी होता है ये। लाइट इंडस्ट्रीज दैट यूज लाइट रॉ मटेरियल्स एंड प्रोड्यूस लाइट गुड्स सच एज इलेक्ट्रिकल गुड्स इंडस्ट्रीज, जो इलेक्ट्रिकल गुड्स होते हैं प्लास्टिक से मैक्सिमम बनते हैं, जो लाइट होते हैं, हल्के होते हैं, ऐसी इंडस्ट्रीज को हम बोलते हैं लाइट इंडस्ट्रीज। दैट्स ऑल इन दिस वीडियो, नेक्स्ट वील स्टडी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज, सो स्टे ट्यून फॉर द पार्ट सेकेंड। थैंक यू।